अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल सेल फॉर सेल पर आपको खुशामदीद। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर पहली मरतबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल के निशान को दबाकर आल को मुंतखब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, नोट फरमा लें, चैनल सेल फॉर सेल पर दिखाई जाने वाली तमाम वीडियोज़ मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुपों और वेबसाइटों से ली जाती हैं, लिहाजा लेन देन अपनी जिम्मेदारी पर करें। हम आपके किसी भी किस्म के लेन देन के जिम्मेदार नहीं हैं। और नाजरीन, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। शुक्रिया। मैसी फर्गूसन 260 मॉडल 2021, पुराने पंप वाला, इंजन गेयर हिस्सा ओके है, टायर अच्छे हैं, नंबर लगा हुआ है, हुक लगी हुई है, बम्पर साथ नहीं मिलेगा, कंडीशन आपके सामने है। डिमांड वीडियो के आखिर में बताई जाएगी ताकि आप ट्रैक्टर की मुकम्मल कंडीशन देख लें। डिमांड 17,50,000 है। मौका पर बयाना के साथ कुछ कमी बेशी हो जाएगी। राब्ता नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लोकेशन पाकपतन से 8 किलोमीटर साइड पर है।